बरगढ़ बढ़ुचे निशा कारभार। बरगढ़ बरपाली छक नु 197टा कफ सिरप बोतल जबत करिछे पुलिस। बलांगीर नु बरगढ़ आसुथबार भगवती ट्राभेल नार गोटे घरोई बस नु कफ सिरप जबत करिछे पुलिस। घटना ने बस ड्राइवर कंडक्टर और हेल्पर के अटक रखिछे पुलिस। बलांगीर पेट्रोल पंप पासे जने पार्सलटा बस कंडक्टर के देउथबार पुलिस तदंत रे जानबार की पाइछे। जोने हाथ मारला बॉडी दुटा हला गाड़ी उठती किन जगह से कान लोदरे में हाथ मारला किन जगह हाथ मारला तेल टाकी बगे मदियापल्ली बलांगीर मदियापल्ली है रिलायंस तक तो रेलवे से हेल्पर लोदी चार कंडक्टर से कोथाय ते मु का जा बलांगीर आकु मदियापल्ली पछो को रिलायंस पेट्रोल पंप आगरो लोडला के लोड करतला मानो बोले गोटे पिलाटे लोड कर दिला आया से गाड़ी रे कंडक्टर काम करूला किछि गोटे इंफॉर्मेशन हेतबा आया ताकर भीतर किछि ट्रैक्टर हेतबो काम सेति में से फोन फान जदी करथिबे किके फोन करथिबो सेति में पुलिस जानि से सब चेक पे कर आनी जंती भगवती माँ भगवती बस रे आसुची स्टॉप सिरप हम जेती सिविल ड्रेस पठाइला बस स्टैंड रे हम देखिले से बस उतरला ताकि मास्टर सामने हम कंडक्टर हेल्पर से इन्वॉल्वमेंट अच्छी है तो पाटो